फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज के वीडियो में दिखाना चाहूँगी कि आज तो बारिश तो आज भी बंद नहीं है, काफ़ी ज़्यादा आज तो बारिश है, तो अभी तो ठीक है, थोड़ा सा कम है। सबसे है कि मैंने अभी तक छाता बंद नहीं किया। तो फाइनली मैं स्टेशन पहुँच गई हूँ। सो फाइनली आज मैं काफ़ी ज़्यादा घूमी हूँ। सो आपने देखा ही देखा मेरे वीडियो क्लिप्स में। आप देख सकते हैं मेरे टाइम कोई भी नहीं है इसमें, बहुत ज़्यादा खाली है, बहुत खाली जा रही है एक्चुअली खाने से एक्सपीरियंस। सो ऐसे कल्याण दिखेगी, देखते हैं कल्याण में क्या हाल है। सो मेरे साथ मेरी फ्रेंड भी है, मेरी शी इज सो प्रीटी गर्ल एंड ये बहुत सिंपल एंड बहुत स्वीट गर्ल है। सो कुछ बोलना चाहोगे ब्लॉग में? थैंक्स, लव यू। सो कैसा लग रहा है इस प्लेस में बैठ के? लोकल ट्रेन से जैसे अपन जाते थे, लोकल ट्रेन से खड़े होके फाइनली थोड़ा रिलैक्स फील हो रहा है। अब बहुत टाइम के बाद हमने स्पेस पकड़ी, जो कि इतनी खाली स्पेस है, आराम से सो भी सकते हैं जब तक कर रहा है। आप देख सकते हो। सो मिलते हैं भी आपको कर रहा है। आज के ब्लॉग हम यहीं एंड करते हैं। सो आई होप आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।